एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम जा रहे हैं झरी पानी, जो लोकेटेड है मसूरी रोड साइड। सो लेट्स गो विथ माय जर्नी। प्लीज वॉच माय वीडियो टिल द एंड एंड नो द लोकेशन ऑफ झरी पानी। इट इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल। यू मस्ट मेक अ ट्रिप with friends and make adventurous trip. We start our trip from Clock Tower. It took 1 hour maximum from Clock Tower to Jhari Pani. After crossing 20 to 22 kilometer from Clock Tower to Mussoorie Road, here the board of Jhari Pani see. Then we turn to Jhari Pani Road and we start our journey. Continue it, and then it takes 2 to 3-4 kilometer to Jhari Pani Castle. It's a झरी पानी कैसल इज अ लैंडमार्क टू। वहाँ से हमें पता चलेगा कि जो झरी पानी कैसल है उसके सामने वाली रोड, हमने नीचे वाली रोड से जाना है और जाते ही रहना है लास्ट। चले जाते हैं स्कूटी में भी, वापस नहीं आ पाते वो। इसको देख, अरे मुर्गिया। हाँ, शिखर फॉल में ना ईशा ईशा पत्थर के ऊपर रोती रहती। यहाँ हम आए भी तो नहीं है ना, थोड़ा एडवेंचर भी तो चढ़ाई पे कहीं वहाँ झरना ही नहीं बह रहा, पता चला। पैदल ही आया। जल्दी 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 जल्दी, तो दिख तो है नहीं रघु। 20 नहीं है, 100 कुछ है, मारूंगी। 9 100 से ऊपर है।
पारी कपड़े और गीले हो के पारी अरे चिल्ला दो मेरे साथ कोई। हम पहुंच गए हम। यहाँ बटरफ्लाई भी है। चलो चलो नीचे जा। तोड़ दिया। खुद तो चले गए, मेरा क्या होगा? ऐसे खोलते ही नहीं, खाना उठाना है, ठीक है। उनकी तो जो उड़ गई। मैंने नहीं खाया था ना।